दोस्तों, कफ रेमेडी के लिए डाबर हनीटस एक कफ सिरप आता है। क्या वास्तव में ये नेचुरली होती है क्या? ये नेचुरल का मतलब ये होता है कि अलग अलग जड़ी बूटियों से बनाई हुई होती है क्या? क्या ये वास्तव में कंपोनेंट दिखाए हुए हैं, वास्तव में अवेलेबल होते हैं क्या? इसकी जानकारी के लिए संपूर्ण वीडियो देखना पड़ेगा, पूरा वीडियो देखना पड़ेगा। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हुआ है, जहां जाके अपना वीडियो देखें, ताकि पूरा वीडियो देख के पूरी जानकारी ले, पूरी जानकारी लेके पूरी तरह से स्वस्थ रहे, हेल्दी